इस वीडियो में आपको एक सूखा हुआ पेड़ दिख रहा होगा, लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो इस सूखे हुए पेड़ के ऊपर एक पक्षी बैठा हुआ है। इसका नाम है पोटू बर्ड। इस पक्षी के पंखों का रंग ब्राउन और हल्का ग्रे होता है, जिसकी वजह से ये हमेशा सूखे हुए पेड़ पर बैठना पसंद करते हैं, क्योंकि सूखे हुए पेड़ पर बैठने के बाद ये पक्षी इस पेड़ का ही हिस्सा लगता है और ऐसा करके ये अपने शिकारियों से भी बचता है और इसके जरिए छोटे मोटे कीड़े जैसे बेटल, चंगोर और टड्डू को भी अपना शिकार बनाता है। इस पक्षी का मुंह काफी बड़ा होता है, जिसकी वजह से ये कभी कभी चमगादड़ या फिर छोटे पक्षियों को भी कहा जाता है। पोटू अपने आप को पूरा दिन छुपाकर एक पेड़ पर बैठा रहता है और जैसे ही रात होती है तो ये अपने शिकार पर निकल जाता है, क्योंकि पोटू अपनी आंखों से चमगादड़ की तरह रात में भी आसान से देख सकता है।